दोस्तों, एक स्प्लिट एसी का बिल सिर्फ मशीन पे डिपेंड नहीं करता, यूजेज हैबिट्स भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। जी नहीं दोस्तों, यह सिर्फ बहाना है कंपनियों का, उन ब्रांड्स का जिनके पास लोग आते हैं कंप्लेन लेकर के इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत ज्यादा आता है, इंस्पाइट दे हैव परचेज्ड 5 स्टार स्प्लिट एसी। हाँ, वो रॉन्ग टेम्परेचर, पुअर सीलिंग, डर्टी फिल्टर्स, ये सब तो इंपॉर्टेंट है ही, ये मैटर करता ही है। इन शॉर्ट, स्मार्ट यूजेज तो इंपॉर्टेंट है ही, पर इसके साथ साथ बेस्ट ब्रांड का स्प्लिट एसी जिसका मॉडल भी सक्सेसफुल हो, यही खरीदना चाहिए। बट यू डोंट वरी, मैंने आपके लिए कुछ स्प्लिट एसीज में बेस्ट सिलेक्टेड मॉडल्स जिसमें हैवी डिस्काउंट, वारंटी, इंस्टॉलेशन और सर्विसेज है, फ्रॉम बेस्ट सेलर्स मैंने स्क्रीन पे ड्रॉप डाउन लिस्ट में टैग किए। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करें।